नमस्कार दोस्तों, HVAC इंटरव्यू क्वेश्चंस पार्ट 5। अगर आपने पहले के पार्ट नहीं देखे तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आप अपने आंसर्स को राइट आंसर से कंपेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इन विच स्टेट रेफ्रिजरेंट एंटर इन कंप्रेसर? रेफ्रिजरेंट किस स्टेट में कंप्रेसर में एंटर करता है? ऑप्शन ए गैस स्टेट, ऑप्शन बी liquid state, and the right answer is option A gas state. Which metal coil is better for heat transfer? कौन से मेटल की कॉइल हीट ट्रांसफर के लिए अच्छी है? ऑप्शन ए एल्यूमिनियम कॉइल, ऑप्शन बी कॉपर कॉइल, एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन बी कॉपर कॉइल। 2 टन एयर कंडीशनर रिमूव हीट द रेट ऑफ डैश BTU पर आवर। 2 टन का एयर कंडीशनर कितने BTU पर आवर हीट को रिमूव करता है? ऑप्शन ए 18,000 BTU पर आवर, ऑप्शन बी 12,000 BTU पर आवर, ऑप्शन सी 24,000 BTU पर आवर, एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन सी 24,000 BTU पर आवर। विच पार्ट प्रोड्यूस कूलिंग इफेक्ट इन रेफ्रिजरेशन सिस्टम? रेफ्रिजरेशन सिस्टम में किस पार्ट में कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस होता है? ऑप्शन ए evaporator, option B condenser, option C compressor, and the right answer is option A evaporator. Refrigerant should have dash boiling point. रेफ्रिजरेंट का बॉइलिंग पॉइंट क्या होना चाहिए? ऑप्शन ए लो, ऑप्शन बी हाई, एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन ए लो। What effect on cooling if suction pressure decrease in वेपर कंप्रेशन सिस्टम? अगर वेपर कंप्रेशन सिस्टम में सक्शन प्रेशर कम हो जाए तो कूलिंग पे क्या इफेक्ट पड़ता है? ऑप्शन ए कूलिंग इंक्रीज हो जाती है, ऑप्शन बी कूलिंग डिक्रीज हो जाती है, एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन बी कूलिंग डिक्रीज हो जाती है। विच रेफ्रिजरेंट इज नॉट एनवायरमेंट फ्रेंडली? कौन सा रेफ्रिजरेंट एनवायरमेंट फ्रेंडली नहीं है? ऑप्शन ए R32, ऑप्शन बी R410A, ऑप्शन सी R22, एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन सी R22। 1 टन आइस एंड 1 टन एयर कंडीशनर हैज़ सेम कूलिंग इफेक्ट, इज इट राइट? 1 टन बर्फ और 1 टन एयर कंडीशनर का कूलिंग इफेक्ट सेम होता है, क्या ये सही है? ऑप्शन ए यस, ऑप्शन बी नो, एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन ए यस। विच एयर कंडीशनर सेव 30% इलेक्ट्रिसिटी पावर? कौन सा एयर कंडीशनर 30% इलेक्ट्रिसिटी पावर को सेव करता है? ऑप्शन ए इन्वर्टर AC, ऑप्शन बी नॉन इन्वर्टर AC, एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन ए इन्वर्टर AC। थैंक्स फॉर वॉचिंग। इफ़ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल।